गुड मॉर्निंग टू ऑल ऑफ यू स्टूडेंट्स. टुडे वी आर मीटिंग आफ्टर ए लॉन्ग गैप ऑफ टाइम. नाउ योर क्लासेस हैज बीन स्टार्टेड ऑनलाइन. आई एम गोइंग टू टीच यू टुडे द सोशल साइंस. सोशल साइंस includes three subjects: geography, history and civics. So today I am going to start geography. Geography means study of land, study of seas, land and water, about its structure, location and detail morphology. So for class 9th, the lesson first I am going to start, that is the size and location of India. Size and location of India. You will study in this lesson what is the exact position of the India in the map of the world, its boundaries, land boundary, total area, etc. So first of all, I will start with size. You can see the land area of our country is 3.28 million square kilometer, and this area is 2.4% of the world area. Puri duniya ka jo land area hai uska 2.4% land hai India ka. India is a vast country. It has the population of about 135 crores, and to manage such a lot of country is not a matter of joke. You can see the position of India in the big countries of the world. Here a bar graph has been shown. Here this is showing the kilometer, and the horizontal line shows the countries. Here we have got the 7 countries: Russia, Canada, USA, China, Brazil, Australia and India. You can see Russia has total area of 17.09 million square kilometer. This is the largest country of the world. On the second position, Canada will come, 9.98 million square kilometer land area it has got. USA 9.83, China 9.60, Brazil 8.51, Australia 7.69 million square kilometer, and India 3.28 million square kilometer. Thus the India is on the 7th position in land area of the world. Highest land area is with Russia, and this is in the decreasing order. India will come on the 7th position. Question may be asked, what is the position of your India according to the area of the land? Easily you can say our country is on the 7th position. Which is on the first position? Russia is on the first position. America, USA, United States of America is on the 3rd position. Our country has got the boundary, land boundary.
जो किनारा होता है लैंड बाउंड्री और यू कैन से द पेरीमीटर ऑफ द कंट्री इज 15,200 किलोमीटर। अगर हम इंडिया की बाउंड्री पर चलना शुरू करें जो लैंड एरिया है तो हमें 15,200 किलोमीटर चलना पड़ेगा। और यू कैन से 15,200 किलोमीटर इज द पेरीमीटर ऑफ द कंट्री। नाउ आवर कंट्री हैज गॉट सम आइसलैंड्स, लक्षद्वीप, अंडमान निकोबार आइसलैंड्स, छोटे छोटे टापू हैं जो चारों तरफ समुद्र से घिरे हुए हैं, उनकी भी लैंड एरिया है। एंड द साउथ पार्ट ऑफ द इंडिया विच आर इन कॉन्टेक्ट विद द सीज दे आर ऑल्सो हैज गॉट द कोस्टल लाइन। कोस्टल लाइन या कोस्ट वो होता है जहां पर लैंड और समुद्र एक दूसरे से मिलती हैं, दैट इज नोन एज कोस्टल लाइन। तो इंडिया हैज गॉट द कोस्टल लाइन, टोटल कोस्टल लाइन लेंथ इंक्लूडिंग यूनियन टेरिटरी ...756.6 किलोमीटर। आइसलैंड को लेकर के हियर यू कैन करेक्ट इट, इट इज नॉट यूनियन टेरिटरी बट दीज आर द लैंड एंड आइसलैंड। इंडिया का जो दक्षिणी पार्ट है साउथ इंडिया कोस्टल लाइन है वो, प्लस जो कोस्टल लाइन है हमारे आइसलैंड का, ये टोटल है 756.60 किलोमीटर। नाउ अगर हम जम्मू कश्मीर से कन्याकुमारी तक एक सीधी लाइन खींच दें तो उसकी लेंथ जो होगी नॉर्थ से साउथ, फ्रॉम नॉर्थ टू साउथ 3,214 किलोमीटर, एंड वेस्ट टू ईस्ट की जो लेंथ है 2,933 किलोमीटर। तो इस तरह से दिस इज द साइज ऑफ आवर कंट्री। नाउ आई विल शो यू ए मैप। यू कैन सी इन द मैप द थिंग्स विच आई हैव टोल्ड यू, सी केयरफुली। This is the map of India. Now you can see, this is Jammu and Kashmir. एक line खींची गई है कन्याकुमारी तक, इसकी length हमने आपको बताया vertical length, और इधर पूरब से लेकर के और ये west तक, पश्चिम से west to east, इसकी भी length हमने आपको बताई है। यहां पर ये सब स्टेट्स वगैरह दिखाए गए इंडिया के मैप में। कोस्टल लाइन यहाँ लगभग 22 डिग्री ये लाइन होती है, इस तरह से बेड़ी होती है, इसको हम कहते हैं लैटीट्यूड। 22 डिग्री लैटीट्यूड से साउथ की तरफ जब हम जाते हैं तो हमारे इंडिया का जो साइज है वो कोनिकल हो जाता है, पतला हो जाता है, और ये पतला वाला भाग जो है समुद्र के पानी के टच में रहता है, ये कोस्टल लाइन बोला जाता है। इसी तरह से ये है अंडमान निकोबार आइसलैंड हमारे कंट्री के, और इधर आप देखेंगे तो ये लक्षद्वीप है, ये श्रीलंका है। तो टोटल जो कोस्टल लाइन बाउंड्री है ये प्लस आइसलैंड का इसका इसका टोटल हमने आपको बताया है 15,000 समथिंग किलोमीटर। अब हम देखें कि हमारी कंट्री के नेबरिंग में कौन कौन से कंट्री है। आप इजली यहां देख सकते हैं दिस इज द पाकिस्तान अटैच विद द इंडियन बाउंड्री, अफगानिस्तान इट इज ऑल्सो अटैच विद द इंडियन बाउंड्री, नेपाल, भूटान, बांग्लादेश, म्यांमार और इधर चाइना। इधर आप आइए श्रीलंका, और यहां पर आप देखिए कि मालदीव है। मालदीव, मालदीव चारों तरफ समुद्र से घिरा हुआ है, ये समुद्र के हमारे कंट्री और मालदीव के बीच में सीज पड़ता है।
ये इतना पार्ट जो कोस्टल लाइन है, हमने बताया कि 22 डिग्री लैटिट्यूड से साउथ की तरफ बढ़ता है और इंडियन ओशन को ये दो पार्ट में डिवाइड कर देता है, बे ऑफ बंगाल और इधर जो है अरेबियन सागर। इंडियन ओशन को दो पार्ट डिवाइड कर देता है, बे ऑफ बंगाल एंड अरेबियन सी। तो इस तरह से बच्चों हमने आपको दिखाया, पूरा मैप दिखा दिया। ये लाइन जो होती है खड़ी, इसको हम लॉन्गिट्यूडनल लाइन कहते हैं। ये जो ये लाइन होती है, इनको हम लैटिट्यूड लाइन कहते हैं। तो हमारे आगे हम आपको नेक्स्ट लेसन बताएंगे इसकी एक्चुअल लोकेशन क्या है। आज तो हमने साइज बताया, सराउंडिंग कंट्रीज बताया, इनका टोटल लैंड एरिया बताया, सराउंडिंग कंट्रीज बताया। अब आप इसमें जो होमवर्क है हमने ब्लैक बोर्ड लिख दिया है, आप इसको देख सकते हैं। यहाँ लिखा है होमवर्क, ड्रॉ ए मैप ऑफ इंडिया शोइंग इट्स स्टेट्स। जितने स्टेट्स हैं उसे दिखाना है आपको, उसको यूनियन टेरिटरीज एंड नेबरिंग कंट्रीज। ये आपको कॉपी, एक कॉपी बनाइए और मैप, या तो कॉपी बनाइए आप इसी के लिए, या आप पेपर ले सकते हैं मार्केट से, पेपर नहीं मिलता है तो आपके बुक में इंडिया का मैप बना होगा, वर्ल्ड का मैप बना होगा। एक पेपर लेकर के उस पर थोड़ा सा कपड़े से आयल लगा दीजिए, आयल ट्रांसपेरेंट पेपर आता है, उसको रख करके नक्शे के ऊपर आप पेंसिल से जब उसमें आयल लगा देंगे पेपर पर, तो अंदर की चीज़ दिखने लगेगी। पेंसिल चला दीजिए, आपको ऑटोमेटिक जो है मैप बन जाएगा, आपको मार्केट से खरीदने की आवश्यकता नहीं है। एक वाइट पेपर लीजिए, किताब में जहाँ मैप बना हुआ हो उसके नीचे आप ऊपर पहले उसमें तेल लगाइए, तेल लगाने के बाद उसको उसके ऊपर रख दीजिए तो मैप दिखाई पड़ेगा। और उस टिश्यू पेपर जो ट्रांसपेरेंट हो गया है अब, उसके ऊपर आप पेंसिल चला दीजिए, मैप आपका तैयार। तो आप ये होमवर्क करेंगे, आज के लिए इतना ही। नेक्स्ट लेसन में हम आपको बताएंगे व्हाट इज द लोकेशन ऑफ द इंडिया इन द वर्ल्ड। थैंक यू वेरी मच।